एक्टिवा का बेल्ट बदलना है या नहीं, आइए इसकी आवाज़ सुनते हैं। पहले क्लच को हमने असेंबल किया है और क्लच को लगा रहे हैं इस तरह से सब सेटिंग करके, और टाइट करने के बाद इसको स्टार्ट करेंगे। फिर देखेंगे इसमें इसका बेल्ट की आवाज़ कैसी होती है, बेल्ट कैसा बोलता है, चिरचिर चिरचिर बोलते रहता है बेल्ट। और बेल्ट को चेक करने के बाद हम आपको दिखाएंगे पूरा क्लच को असेंबल करके कि कैसे असेंबल करेंगे, फिर उसके बाद बेल्ट बदलना है या नहीं। ये देखिए आवाज़ इसकी सुनिए। देखिए इस तरह से आवाज़ कर रहा है पूरा, ठीक है, ऐसा आवाज़ आ रहा है गाड़ी की। ये बेल्ट की आवाज़ है। हर 20,000 किलोमीटर पे बेल्ट बदल देना चाहिए। बेल्ट बदलते रहेंगे तो अभी टूटने का चांस नहीं रहेगा। इस स्थिति में क्या रहेगा, टूटने का चांस रहता है, इसलिए 20,000 किलोमीटर पर बेल्ट ज़रूर बदल देना चाहिए। देखिए इतना ज़्यादा आवाज़ कर रहा है बेल्ट, इस तरह से मोमेंट होते रहता है कि आवाज़ बहुत ज़्यादा कर रहा है बेल्ट। इस बेल्ट को चेंज करना ही ठीक रहेगा। इस स्थिति में बेल्ट को चेंज कर देना ही अच्छा रहेगा। यदि आप बेल्ट चेंज कर देते हैं तो आपकी गाड़ी की तरह चलने लगेगी। और एक कस्टमर जो है कि हमसे कहें कि भाई बदल दो, हमारे पास बेल्ट उपलब्ध नहीं था इसलिए इसको बेल्ट बदले नहीं है, फिर भी मैं आपको क्लच को असेंबल करके दिखा रहा हूँ। ये देखिए पूरा रोक दिया हूँ चक्का इसका, फिर भी जो है कि आवाज़ आ रही है इसी तरह से कर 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 कर। ये बेल्ट की आवाज़ इस तरह आने लगे तो बेल्ट को चेंज कर देना चाहिए। अभी देखते हैं इसको क्लच भी खोल करके इस पर ग्रीसिंग वगैरह सब कर देंगे, इसका सारा प्रोग्राम चेक कर लेंगे। फिर भी जो है कि देखिए बेल्ट की आवाज़, या देखिए इस तरह से आवाज़ आती है, ऐसे बेल्ट की आवाज़ आ रही है। अभी देखो खोल के हम इसको ग्रीसिंग करेंगे, थोड़ा सा इसका मोमेंट देखेंगे। मोमेंट एकदम ओके रहेगा, एकदम ओके है मोमेंट, फिर भी ये सही है, यहाँ से कोई प्रॉब्लम नहीं है यहाँ पे। अब हम इसमें ग्रीस लगा देंगे, अंदर इसके अंदर ग्रीस लगा देंगे। और ग्रीस लगाने के बाद जो है फिर उसके बाद इस क्लच्चू को चेक कर लेंगे एक बार, ये क्लच्चू सही काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। इस क्लच्चू को इस तरह से देखेंगे, यहाँ पे इस तरह से काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, ये बराबर वर्क कर रहा है, ये तीनों क्लच्चू बराबर वर्क कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, इसको चेक करेंगे अच्छे से। और अच्छे से चेक करने के बाद इसको अब इसमें हम क्या करेंगे कि 1-2 बूंद ऑयल डाल करके थोड़ा सा मोमेंट इसको ठीक कर देंगे जो है। फिर उसके बाद जैसा देखिए ये वर्क कर रहा है ना पूरी तरह से, ऐसा है इस तरह से वर्किंग हो रहा है, वर्किंग बिल्कुल। ध्यान देना, क्लच्चू पे मोबिल नहीं लगना चाहिए। यदि क्लच्चू पे मोबिल लग जाएगा तो क्लच्चू स्लिप करने लगेगा, फिर गाड़ी खड़खड़ाने लगेगी। ये सब छोटी छोटी बातें याद रखने जैसी हैं। यह कस्टमर के लिए भी है। मान लेते हैं कस्टमर कुछ भी ऐसा करवाते हैं, आकर के बनवाते हैं तो करते हैं हमारे में मोबिल नहीं लगाए, ग्रीस नहीं लगाए, तेल नहीं लगाए, तो इस तरह से नहीं, उसमें मोबिल तेल बराबर होना चाहिए, बराबर लगना चाहिए। तो बराबर लगा देंगे तो इससे कोई दिक्कत आपकी गाड़ी में नहीं आएगा, एकदम गाड़ी सही रहेगा। अभी हम देखते हैं, फिर इसको क्लच को असेंबल कर दिए हैं और हम इसको चला के देखेंगे गाड़ी को कि आवाज़ आ रहा है या नहीं आ रहा है। यदि आवाज़ आएगा उसी तरह से तब समझ लेना चाहिए कि बेल्ट को बदलना बहुत ज़रूरी है। और यदि बेल्ट नहीं बदलते हैं तो क्या है, बेल्ट बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। बेल्ट अगर जो कि आपका टूट जाएगा तो फिर गाड़ी रास्ते में खड़ी हो सकती है ना, इसलिए बेल्ट को बदलना बहुत ही अति आवश्यक है। अब आप देखेंगे इसको हम इस प्रकार से टाइट कर दिए हैं और इसको फुल टाइट करने के बाद गाड़ी को स्टार्ट करेंगे। स्टार्ट करने के बाद हम देखेंगे आवाज़ ऐसा ही है कि चेंज हो गया है, इसमें आवाज़ बदली नहीं है। देखिए आवाज़ ऐसे को ऐसे आ रही है, इसमें बेल्ट बदलना ही पड़ेगा। बदल दीजिए।